जय गौ माता जय गोपाल। बेसारा गौन चिकित्सा लगी टीम सरकारी स्कूल में खाना खिलाते हुए, गरीब बंदों को खाना खिलाते हुए चिकित्सा लगी टीम। चिकित्सालय की टीम लगी हुई है सेवा में गरीब बंदों को खाना खिलाने के लिए। पिछले 9 दिनों से यह टीम लगी हुई है सेवा में सभी की। बेसारा गौवंशों व अन्य पशु पक्षियों व ये जो बेसारा गरीब लोग हैं इनकी सेवा में भी लगी हुई है टीम। पुलिस प्रशासन की सहायता से गौरव भैया